سکسیز جن لوگوں کے حوصلے کچلے جاتے ہیں نا, منزل بھی وہی پاتے ہیں. اینڈ آئی تھنک اٹس سچ اے بریلینٹ لائن. ایوری ٹائم یو کرش ڈاؤن, لائک اف آئی ٹاک اباؤٹ مائی لائف ویئر آئی کم فرام این آرمی بیک گراؤنڈ, ہیپن ٹو ہیو اسٹڈیڈ ان لاٹ آف پلیسز, بٹ اسٹل آئی نیور ہیڈ دا ایکسپوژر ٹو دا گلیمر انڈسٹری. آئی ہیو نو کنیکشنز واٹس ایور ٹو بالی ووڈ اور ٹو ممبئی ایون, بٹ کمنگ اینڈ اسٹیئنگ الون ان دا سٹی, یو نو, جسٹ ورکنگ آل ڈے اینڈ نائٹ اینڈ بینگ فوکسڈ آن دس ون ڈریم دیٹ یو ہیو, سو مینی ریجیکشنز دیٹ ہیپن. آئی مین آئی ڈونٹ ایون کال دیم ریجیکشنز, آئی جسٹ سے لائک سمبڈی ایلز گاٹ دا اپارچونیٹی بٹ یو آبویسلی ورکنگ آن اٹ, رائٹ؟ سو حوصلے کچلے جاتے ان اے وے, لائک یا یور ڈریمس کین بی کرشڈ اے لاٹ آف ٹائمز بٹ یو ڈونٹ گیو اپ, یو کیپ گوئنگ آن. اینڈ آئی تھنک دیٹس ویئر یور ول پاور اینڈ ڈیڈیکیشن کم ان پلیس. اینڈ مائی فادر آلویز ٹیلز می, یو نو, ایوری ٹائم آئی ایم فیلنگ اے لٹل لو, آئی ایم لائک پاپا کیا کروں, اینڈ ہی آلویز ٹیلز می dash regardlessly. That's the line he always says. And yeah, I think you just don't give up. So that's the idea of the dialogue. Thank you. And if you can tell us, you know, your some memorable moments facing the camera on the first day, you know, on the very first day I had huge dialogues, and also the movie started with our shoot, with my shoot, me and mine and my father's scene with Sudhir sir, Sudhir Pandey sir, and my scene. Our scene was the first shot, was the first scene of the movie. So we did the puja and I was so emotional, you know, jo murat wali puja hoti hai, and I was so emotional. I was like, yeah, finally it's happening. And the movie starts with our scene. That's a lot of pressure. And I had these huge dialogues to deliver, and a lot of different changes like I made, you know, main ki jagah hum bolna, یہ سارے چینجز مائنڈ میں رکھنا. اینڈ بارش ہو گئی تھی تو بارش کی وجہ سے بار بار وی ٹو شفٹ ان ڈورز, دین اگین کم بیک ٹو شوٹ, سویٹنگ آلسو, ہیئر میک اپ. سو دیٹس لائک مائی فرسٹ میموری ویئر وچ واز لائک اے لاٹ آف ہسل بسل اینڈ پریشر اینڈ آلسو ایکسائٹمنٹ, اینڈ آئی واز لکنگ سو ڈفرنٹ دین واٹ آئی نارملی ڈو. اٹس اے لک دیٹ آئی ہیو نیور بین ان بفور. I've got long tonged hair and a nose ring and a very Indian look, wearing dresses, kurtis, jackets, a very different look, trying to own what I'm wearing, where I am. And I remember walking into my house and I saw my frames there, you know, because it is my house, my actual pictures were there. And I was like, hey, that looks nice, that looks familiar, it's got my frames, that's my house. So I felt like a little comfortable. And then I think getting back to the actors now, I was shooting with Sudhir sir, who's such a senior actor and so amazing. Like, he's very good. But the moment there's action, the way he acts is so interesting. Like, you want to watch every expression of his. And yeah, I think every time I was sitting with the senior actors, I would only ask them, ki, what do you think? How can I do this? How can I do that? Because that was constantly running in my head. Every time I was on the set, I would try to, like, visualize my scene. And Jimmy sir would call me Selfie because when we had free time, I was clicking selfies or making some story or like some video, so that when now we finally like get to put out the stories and videos, I can show you guys how we actually shot, how the things were there. So meri sari mehnat ab Jimmy sir bhi dekhenge. Nobody called me Selfie. And Nandesh again, Nandesh, I shot a lot with Nandesh because we're paired opposite, and we did a lot of prep. I think right from the prep, we were there together, like helping each other out, breaking down the script and suggesting what could be the better idea to deliver it, how the approach should be, what our chemistry would be like. And the story is so beautifully written that we, you know, the story automatically like conveys the entire plot or the chemistry between every actor, so to say. My best moment from the film was, I guess, when we were shooting for the song, the Holi song. I had a blast because there were so many people, and you know, just how I've grown up watching in the movies, like these actors are dancing and there's like a huge crowd behind you dancing, like throwing colors, and there's a huge setup. So I got to witness that and I'm extremely grateful for it. Coming back to you, like, next project, if you can
So a very special project which is going to release soon. It's a web series and it's so special. I just talked of it in the other interview. You know how you keep your personal diary really close to yourself, or always like in your purse or under your pillow, like really close to yourself. And the next project is very much like that. Wo mere liye aisi ek pyari pyari si cheez hai jo jaldi release hone wali hai. And fingers crossed, I'm really hopeful about it and wish me all the best. I've worked very hard on it. I mean, I work all the time hard on everything that I get. But like, yeah, like it's a very special project which I'm very excited for, and I hope it entertains everybody as much as family of Thakur Ganj does. And there's another movie which I will eventually talk of, and that's again a very special one because I have actually got to work with someone I've looked up to since I was, I guess, in grade 8. So yeah, it's again very special, but I can't talk of it right now. And wish me luck so I get more projects. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. फिर से एक बार सवाल अपना रिपीट करिए। आपने डायरेक्ट करी मूवी, क्या चैलेंजेस आए, कहाँ पे करी, कैसे आपका ये पूरा सेटअप फाइनलाइज हुआ, थोड़ी बार में जर्नी के बारे में बताइए। हाँ, जर्नी में देखो, हर एक फिल्म में, हर एक प्रोजेक्ट में थोड़ी बहुत दिक्कतें तो आती हैं, थोड़ा कुछ चीज़ें नेचुरली भी हो जाती है, कुछ चीज़ें नेचुरली सिंक इन हो जाती है। तो इसके साथ ही वही हुआ, और बहुत इन प्रोड्यूसर्स का इतना साथ था प्रोजेक्ट के साथ, मतलब ये लोग इतने इन्वॉल्व थे कि हमने हर एक कैरेक्टर में कहीं कंप्रोमाइज़ नहीं किया। मतलब जो भी रोल में जो फिट होते थे सारे एक्टरों को लेकर आए, और सब मजे हुए कलाकार। तो एक ये USP बन गई है फिल्म की। बहुत सारी हैं यादगार मोमेंट। एक्चुअली जब हमने शुरू किया था ना, तो वेदर तो बहुत हार्श था, गर्मी बहुत ज़्यादा थी, और आउटडोर्स मतलब लखनऊ में हम लोग शूट कर रहे थे, आउटडोर्स ज़्यादा था, तो वेदर को लेकिन बिगनिंग में हुआ था तो एक कठिनाई आई थी, लेकिन ठीक है, इट्स पार्ट ऑफ द गेम। बहुत ही, मैं बोलूँगा कि सबको ऐसे प्रोड्यूसर्स मिले, इन्होंने किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं कि जो जिस सीन के लिए जो रिक्वायरमेंट होता था, कभी ये नहीं बोला कि आप ये मतलब इससे कम्प्रोमाइज़ कर लो, कभी नहीं किया। ऐसा प्रोड्यूसर बहुत कम मिलते हैं। नहीं, ऐसे प्रोड्यूसर फिल्म के माँ और बाप प्रोड्यूसर होते हैं, और सारे जो है ना प्रोड्यूसर ही खड़ा करता है, तो प्रोड्यूसर कहीं सब कुछ लगा रहता है, तो प्रोड्यूसर तो पूरी मेहनत करता है, ये जीजा लग मेहनत करता है, और प्रोड्यूसर का एक सपना होता है कि एक अच्छी फिल्म बनाए और लोगों को तक पहुँचाए। दिस इज़ इम्पोर्टेंट, एक हमारा व्यूज़, एक थाट हम कैसे लोगों के पास लाएँ, एक मैसेज के साथ आएँ। तो आई एम नॉट ए प्रोड्यूसर ओनली, आई एम ओनली क्रिएटिव। हम चाहते हैं कि एक अच्छा काम करें। आई एम, चूँकि बॉलीवुड में प्रोड्यूसर को थोड़ा सा दूसरे देखा जाता है, प्रोड्यूसर जस्ट अ फाइनेंसर, नॉट ए फाइनेंसर। प्रोड्यूसर इज ऑनर ऑफ फिल्म, मदर एंड फादर फिल्म। ये आई एम सेटिस्फाइड, आई एम फुली सेटिस्फाइड। मेरी पूरी टीम अच्छी काम की, हम लोगों ने अच्छा काम किया, और विदिन हम लोग 9th month, 10th month में हम लोग फिल्म रिलीज पे आ गए, और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी मिल रहा है। हम लोग 19 जुलाई को फिल्म लेके आ रहे हैं थिएटर में, और काफ़ी अच्छी मूवी है, एक पारिवारिक मूवी है, ये सब देखेंगे, सब लोग देखने ले आए, किसी को शर्म महसूस नहीं होगा, गर्व महसूस होगा कि हम एक इंडियन फिल्म देख रहे हैं। जो हिंदुस्तान ना दिल में परिवारों में बसता है, तो हम लोग एक पारिवारिक फिल्म लेके आए हैं कि लोग देखें, उसे एक मैसेज भी मिले, और कैसे परिवार चलता है, भाइयों की प्यार क्या है, परिवार में खटास क्या है, सारी कुछ दिखेंगे फिल्मों में। काफ़ी अच्छी है, और बहुत अच्छा रहा, बहुत इन्जॉयमेंट हुआ, और कोई दिक्कत नहीं। बात करें आपके क्रिएटिव, ये हमारे प्रिंस है, क्रिएटिव डायरेक्टर, इनकी सोच और काफ़ी चीज़ इन्होंने संभाला है। हाँ बिल्कुल, ये कोई इनका बड़प्पन है कि जिन्होंने ये बात बोला। बहुत अच्छी रही पिछले एक साल की जर्नी हमारी इस फिल्म लाइन में। हम लोग बिल्कुल नए थे, नॉन फिल्म में थे, लेकिन फिर भी इस जगत को जाना, मनोज सर ने काफ़ी हेल्प की इसमें हमारी, उन्होंने शुरू से लास्ट तक हमें बहुत अच्छे से केयर किया, और काफ़ी अच्छा लगा इसमें। जैसे कि हमने हर एक जगह पर कुछ ना कुछ जो भी पॉइंट आते थे आपस में डिस्कशन करके, उसे इस जर्नी का फाइनल हम लोग आज के डेट में बैठे हैं, हम लोग फिल्म को रिलीज कर रहे हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है। 100% मूवी बहुत अच्छी है, बहुत मसालेदार है, और बहुत ही कॉन्फिडेंस से बोल सकता हूँ कि मूवी हिट है। बस आप आके फिल्म देखें और हमें आशीर्वाद दें अपना। धन्यवाद।
बोला कम है समझना ज़्यादा है, है ना। ये हमारे राइटर दिलीप शुक्ला, जिनकी आप दबंग में डायलॉग सुना करते हैं ना, और दामिनी में डायलॉग सुना करते हैं, वो हमारे फिल्म में भी डायलॉग्स दिखेगा और काफ़ी अहम रोल रहा है हमारा, चूँकि हमारे बीच में भी वो बैठे नहीं हैं, अभी दबंग के शूट पे गए हैं। तो दिलीप शुक्ला जी, उनका काफ़ी योगदान रहा है हम लोग साथ, काफ़ी उन्होंने धैर्य, काफ़ी पेशेंस दिया और काफ़ी संभाला जो हम लोग आज एक खड़े हुए स्टेबल हुए। पिक्चर की डायलॉग हम खोद के गाड़ते ही नहीं, खोद के निकाल के फिर गाड़ देते हैं। हाँ, मेरे धन्यवाद, अच्छा लगा। रिलीज हो रही है, ये जैसा कि टाइटल आपको बता रहा है, फैमिली है ठाकुरगंज में, इनका ट्रेलर में आपको एक अपना फ्लेवर दिख रहा होगा, इसमें से कुछ लोग जो हैं फैमिली के अंदर बड़ा लॉफुली चीज़ें करते हैं और कुछ लोग लॉलेसली करते हैं, तो अपना एक फ्लेवर है फिल्म के अंदर और अपना एक्शन भी है, ड्रामा, इमोशन और ह्यूमर का एक बड़ा अच्छा अंडरकरंट है फिल्म के अंदर। इसके राइटर दिलीप शुक्ला जी, जिन्होंने दबंग और सारी फिल्में लिखी हैं, तो वो अपना एक फ्लेवर लेके आते हैं, मेंटेन रखते हैं, एक कमर्शियल फिल्म का जो होता है वैसा है, तो अच्छे गाने हैं, सारा कुछ है। तो ये 19 जुलाई को रिलीज़ हो रही है, उम्मीद करते हैं सब जाके देखेंगे। कहीं ना कहीं कैरेक्टर देखे तो आपने वाले कैरेक्टर कई बार किए हुए हैं, तो उससे कितना डिफरेंट है या सिमिलर है? एक बहुत डिफरेंट है, बहुत डिफरेंट है आई थिंक। मगर यही होता है कि जैसे अगर आप डायलॉग्स बोल रहे हैं तो बिकॉज फ्लेवर यूपी का है तो आपको ऐसा लगता है कि थोड़ी झलक जो है साहेब बीवी की, या थोड़ी झलक जो है वो तनु मन्नू की या किसी और फिल्म की आएगी, लेकिन कैरेक्टर बहुत अलग है और थोड़ा सा अग्रेसिव है, थोड़ा एक थोड़ी सी वायलेंट स्ट्रीक है इसके अंदर, लेकिन बहुत प्योर कैरेक्टर। वो सेम डे पे 19 तारीख को ही एक और फिल्म आ रही है, झूठा कहीं का, एक कॉमेडी फिल्म है, उसमें मैंने एक किरदार किया है ऋषि अंकल के साथ, वो फिल्म है ऋषि कपूर जी के साथ, और एक कॉमेडी है वो भी सेम डे पे रिलीज़ हो रही है, मुझे आज ही पता लगा है, तो उसकी भी प्रमोशन पे आपसे मिलेंगे। और अपने ऑडियंसेस को भी मैसेज देना चाहेंगे? बस थैंक यू सो मच, जो प्यार आप हम लोग को देते हैं और समझते हैं कि ये प्यार आप बरकरार रखें और हमारी फिल्मों को जिस तरीके से, अगर आपको ट्रेलर पसंद आता है, अगर आपको पोस्टर्स पसंद आते हैं, सीन्स पिक्चर के पसंद आते हैं, तो उस फिल्म को जाके देखिए ज़रूर और सपोर्ट ज़रूर करिए, कीप सपोर्टिंग, थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, मैं भी कुछ इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स मेरे पास भी आए हैं, उनको पढ़ रहा हूँ, जैसे ही कुछ होता है आपको ज़रूर बताऊँ। नहीं, अभी पढ़ रहा हूँ मैं, जैसे ही कुछ फाइनल करेंगे बताएंगे आप, ठीक है? कैमरा क्या था देख के बोलो, क्योंकि जिमी सर को मैं यहाँ भेज रही हूँ। फैमिली ठाकुरगंज में जो मेरा कैरेक्टर है वो एक सिंपल हाउसवाइफ का है, जो कि फैमिली बॉन्डिंग में बहुत बिलीव करती है, चाहे उसकी बॉन्डिंग अपनी सास के साथ है, पति के साथ है, बच्चे के साथ है, देवर के साथ है, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग फैमिली बॉन्डिंग है, स्पेशली मदर इन लॉ के साथ। अपार्ट फ्रॉम दैट दबंगी है, घर के बाहर दबंगी है, बहुत सोशल वर्कर है, लेकिन घर के अंदर एक प्यार का माहौल है और एक अच्छी इंटरेस्टिंग रैपो है सबकी। आई थिंक आई एंजॉय माई ऑल माई फिल्म्स, और मुझे स्पेशली इस फिल्म में गाना जो हमने शूट किया 4 दिन होली का गाना, जो पक्के रंग हमारे मुँह पर लग गए थे, वो थोड़ा सा वियर्ड था, लेकिन अदरवाइज इट वॉज फन, इट वॉज लॉट ऑफ फन डांसिंग एंड वो मस्ती वो थी। जैसे कि मैं, ये जो फिल्म है ये कम्प्लीट एंटरटेनिंग फिल्म है, फैमिली फिल्म है, जिसमें यू विल गेट टू सी ड्रामा, डायलॉग बाजी होगी और इंटरेस्टिंग टाइमिंग्स हैं और मज़ा है, डांस है, तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है।
अपकमिंग में इसके बाद पहले ये फिल्म रिलीज़ हो रही है फैमिली ऑफ ठाकुरगंज 19 जुलाई को. उसके अलावा देर इज़ अनदर फिल्म दैट इज़ कमिंग अप कॉल्ड दूरदर्शन और वेब सीरीज है फिक्सर एंड ऑल दैट. बस 19 जुलाई को फैमिली ऑफ ठाकुरगंज रिलीज़ हो रही है, प्लीज़ जाकर देखिएगा, आपको पक्का बहुत पसंद आएगी.